देखो मेरे पास इतना पैसा नहीं है कि तुम चारों लोगों को खिला सकें। अगर पैसा लाओगे तो खाना लाएंगे, वरना बात खत्म। है, हम ही से कमा रहे और हम ही से दादागिरी। देखो मेरी बीवी और पिल्लू लोग कैसे बिना खाना खाए सो रहे हैं बेचारे। कुछ इंतजाम करता हूँ इनके लिए। अरे, पैसे आ गए? हाँ, अब बकलोली न करना। कहाँ से आए ये पैसे? ये पैसे, ये लो तुम अच्छा खाओ, और ये पैसे तुम्हारी जेब से निकाले हैं।